السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. وجعلوا لله اور انہوں نے بنائے اللہ کے لیے شركاء شريك الجن جن انہوں نے اللہ کے لیے جنوں کو شریک بنا دیا, اللہ کا شریک, اللہ کے علاوہ معبود. وخلقہم, حالانکہ اس نے پیدا کیے ہیں ان کو, یعنی جن اللہ کی مخلوق ہیں, اور مخلوق وہ معبود کیسے ہو سکتی ہے؟ معبود ہونے کے لیے جو سب سے بڑی معبود ہونے کے خلاف دلیل ہے وہ کسی کا مخلوق ہونا ہے, کیونکہ مخلوق کبھی بھی معبود نہیں ہو سکتی. معبود کے لیے خالق ہونا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جگہ جگہ مخلوق ہونے کو, اللہ کے علاوہ جو باطل معبود ہیں ان کے رد کے لیے استعمال کیے. اللہ فرماتے ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مخلوق بھی ہو اور وہ معبود بھی ہو؟ افمن یخلق کمن لا یخلق. سورہ نحل میں فرمایا کہ جو پیدا کرتا ہے وہ اس کی طرح ہو سکتا ہے جو پیدا نہیں کر سکتا, یعنی اللہ رب العالمین کیا اپنے مخلوق کی طرح ہوگا؟ کیا اللہ کی مخلوق اللہ کی طرح ہوگی؟ دیگر آیات میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ام جعلوا للہ شرکاء خلقوا کخلقہ فتشابہ الخلق علیہم. ام جعلوا للہ شرکاء, اللہ تعالیٰ معبودوں کا رد کر رہے ہیں, باطل معبودوں کا. اللہ فرماتے ہیں, ایک تو اللہ نے رد کرتے ہوئے فرمایا قل من رب السماوات والارض, کہہ دیجئے کون ہے رب آسمانوں کا اور زمین کا, یعنی جو آسمانوں زمین کا رب ہوگا وہ معبود ہو سکتا ہے. قل, آپ فرما دیجئے اللہ, اللہ ہی رب ہے آسمان و زمین کا. مسلمان بھی یہ بات مانتے ہیں, مشرک بھی یہ بات مانتے ہیں. مشرک بھی نہیں کہتے کہ ہمارے معبودوں نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے. قل افاتخذتم من دونه اولیاء لا یملکون لانفسهم نفعا ولا ضرا, کیا تم نے اللہ کے علاوہ انہیں ولی بنا رکھا ہے, معبود بنا رکھا ہے, جو اپنے نفسوں کے لیے بھی نفع نقصان کے مالک نہیں؟ تو معبود ہونے کی ایک بڑی دلیل جو نفع نقصان کا مالک ہو. جو نفع نقصان کا مالک ہو وہ معبود ہو سکتا ہے. جو نفع نقصان کا مالک ہی نہ ہو, دوسروں کو نہ نفع دے سکے اگر وہ کسی کی عبادت کریں, اور اگر وہ کسی کی بات نہ مانے تو انہیں نقصان نہ دے سکے, تو جو نفع نقصان نہ دے سکے تو وہ معبود کیسے ہو سکتا ہے؟ بلکہ جو اپنے آپ کے نفع نقصان کا مالک نہ ہو. دیکھیے, جو شخص پیدا ہوتا ہے, مخلوق ہے, وہ اپنے نفع نقصان پر کیسے قادر ہو سکتا ہے؟ جس کو یہی نہیں پتا میں نے کب پیدا ہونا ہے, اور جب پیدا ہوا ہے, جو نطفہ کی صورت میں باپ کے صلب میں موجود تھا, ماں کے اندر موجود تھا, جو دو دفعہ پیشاب کے راستے سے نکلا, تو وہ جو پیدا ہوا باقاعدہ رحم مادر میں رہا, تو وہ معبود کیسے ہو سکتا ہے؟ خالق کے لیے تو یہ چیزیں نہایت قابل مذمت ہیں, لیکن مخلوق کے لیے یہ بات قابل مذمت نہیں ہے کہ وہ مخلوق ہے, وہ پیدا ہوئی ہے, کیونکہ مخلوق کامل ہے ہی نہیں. جو کامل نہیں ہے اس کے لیے یہ بات باعث مذمت نہیں ہے کہ وہ پہلے نہیں تھی, بعد میں ہو گئی, عدم سے وجود میں آئی. خالق کے لیے یہ بات باعث مذمت ہے. خالق کے لیے یہ بات باعث مذمت ہے کہ وہ سوئے, کیونکہ سونا موت کی بہن ہے. خالق کو جس طرح اس کی ابتدا نہیں ہے, وہ ازل سے ہوتا ہے, اسی طرح اس کی انتہا بھی نہیں ہے. نہ وہ حادث ہے, نہ وہ پیدا ہوتا ہے, نہ وہ اس کا کوئی اختتام, کوئی انتہا ہے, نہ وہ فوت ہوتا ہے, نہ اسے نیند آتی ہے, نہ اسے اونگ آتی ہے. تو جو دوسروں کے نفع نقصان کا مالک نہیں ہے, جو ایک وقت تھا جو نہیں تھا, جو عدم میں تھا, جو پھر ایک وقت آیا وہ پیدا ہوا کمزوری سے, پھر آہستہ آہستہ طاقتور ہوا, پھر ایک وقت آیا, پھر اسے بیماریاں آئیں, اسے آزمائشیں آئیں, اپنے آپ کو آزمائشوں سے نہیں بچا سکا, اپنے آپ کو بیماریوں سے نہیں بچا سکا, پھر اسے موت آئی, اپنے آپ کو موت سے نہیں بچا سکا. تو جو اپنے نفع نقصان کا مالک نہیں ہے وہ دوسرے کا نفع نقصان کیسے کرے؟ تو مخلوق کو, اور جو اپنے جانوں کے لیے نفع نقصان کا مالک نہ ہو اسے معبود کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ جو ایسی کسی شخص کو معبود بنائے
जो नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं है, दूसरों के लिए भी नहीं, अपने लिए भी नहीं, तो उसे फिर अल्लाह के अलावा माबूद कौन बना सकते हैं? अंधे लोग ही, जो अक़ल के अंधे हों वही लोग ऐसे लोगों को माबूद बना सकते हैं। अल्लाह फरमाते हैं, क्या अंधा और देखने वाला बराबर हो सकते हैं? देखने वाला मुवाहिद है और अंधा मुशरिक है। अम हल तस्तवी ज़ुलुमात व नूर, क्या अंधेरा और नूर बराबर हो सकते हैं? ये मुशरिक जो है शिर्क के अंधेरों में, कुफर के अंधेरों में पड़ा हुआ है, और मोमिन मुवाहिद वो नूर में है। फिर अल्लाह फरमाते हैं, जअलुल्लाहि शुरका खलकु का खलकी ही, क्या उन्होंने अल्लाह के अलावा अल्लाह के लिए ऐसे माबूद, ऐसे शरीक बना रखे हैं? खलकु का खलकी ही, जिन्होंने अल्लाह की तरह कोई चीज़ पैदा की हो। फतशाबह अलखल्क़ु अलैहिम, लोगों पर तख्लीक मुतशाबे हो गई हो कि किसकी तख्लीक ज़्यादा बड़ी है। यानी अल्लाह फरमाते हैं कि इन लोगों ने जिन्हें अल्लाह का शरीक बनाया है, तो क्या उन्होंने कुछ अल्लाह की तरह पैदा किया है? फिर ये मुकाबला हो कि किसकी मखलूक कितनी बड़ी है। अल्लाह के अलावा तो कोई और पैदा करता ही नहीं है, सिर्फ़ अल्लाह वहदहु ला शरीक है जो पैदा करता है। कुलिल्लाहु खालिकु कुल्लि शय, कह दीजिए अल्लाह ही हर शय का खालिक है। कोई बड़ी शय हो, कोई छोटी शय हो, आसमान, ज़मीन, पहाड़, समुंदर जैसी बड़ी मखलूकात हों, तो इन सब का खालिक भी अल्लाह ही है, जो कि रब्बुल अर्शिल अज़ीम है, जो अर्श अज़ीम अर्श करीम का रब है, वो अल्लाह है जो हर शय का खालिक है। और जो अल्लाह के अलावा हैं वो मखलूक हैं, वो खालिक नहीं हैं। वो बड़ी बड़ी अशिया तो छोड़िए, वो छोटी छोटी अशिया पैदा करने पर, वो मक्खी के पैदा करने पर कादिर नहीं है। लन यखलुकु ज़ुबाबं वलव इज्तमऊ लहु, अल्लाह फरमाते हैं कि मैं एक बड़ी ज़बरदस्त तुम्हें दलील पेश करने लगा हूँ शिर्क के रद्द की। या अय्युहन नासु ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहु, ए लोगों एक मिसाल पेश की जा रही है, ज़रा गौर से सुनो। इन्नल्लज़ीन तद्उन मिन दूनिल्लाहि लन यखलुकु ज़ुबाबं वलव इज्तमऊ लहु, जिन्हें तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो, वो तो मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते, चाहे वो सब मिल भी जाएँ। इस सारे दुनिया के जितने भी शरीक हैं जिनको अल्लाह के अलावा पूजा जाता है, चाहे वो अल्लाह के नेक बंदे नबी वली ही क्यों ना हों, तो अगर ये सब मिल जाएँ, ये सब मिलकर एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। मक्खी पैदा करना तो दूर की बात। वही यसलुबहुमुज़ ज़ुबाबु शैअन, अगर उचक ले इनसे मक्खी कुछ, इनके सामने जो नज़र व नियाज पड़ी होती है, जो अनवा किस्म के खाने नज़र व नियाज लोग दे जाते हैं बुतों के लिए, जो नेक लोगों के बुत बनाए होते हैं, वो असल में उन बुतों ने या नेक लोगों ने क्या खाना है जो फौत हो चुके हैं, उनकी कब्रों पर लोग नियाज वगैरह देखे जाते हैं, वो सारा कब्रों के मुजाविरों ने खाने पीने के बहाने बना रखे हैं। लोग ये जो नज़र व नियाज देखे जाते हैं, अगर उसमें से मक्खी कुछ ले जाए, ला यस्तनक़िज़ुहु मिन, मक्खी पैदा करना तो दूर की बात है, ये मक्खी से वो ज़र्रा शीरीनी का जो मक्खी ले जाती है, उस ज़र्रे को ये मक्खी से वापस नहीं ला सकते। दुआफ़ तालिबु अल मतलूब, ये जो दुआएं करने वाले हैं, हाजतें मांगने वाले हैं अल्लाह के अलावा, गैरों से तो हाजतें मांगने वाले और जिनसे अल्लाह के अलावा हाजतें मांगी जाती हैं, ये सब कमज़ोर हैं। मा क़दरुल्लाह हक़ क़दरी, लोगों ने अल्लाह की कदर नहीं की जो अल्लाह की कदर करने का हक़ था, कि लोगों ने अल्लाह के साथ अल्लाह की मखलूक को अल्लाह के बराबर कर दिया। अल्लाह के साथ अल्लाह की मखलूक को बराबर करने का मतलब सिर्फ मखलूक की शान बुलंद करना नहीं या गुलू करके, बल्कि अल्लाह की तौहीन भी करना है, कि अल्लाह अपनी मखलूक के बराबर हो गया, अल्लाह मखलूक के बराबर हो गया, अल्लाह कमज़ोर के बराबर हो गया, चाहे वो कितना ही बुलंद मुकाम का क्यों है, क्यों नहीं है, लेकिन वो मखलूक होने की बिना पर कमज़ोर तो है, अल्लाह का आजिज़ बंदा तो है। इन्नल्लाह लक़वीयुन अज़ीज़, बेशक अल्लाह ताला बहुत ताकतवर बहुत गालिब है। तो अल्लाह ताला कुरान करीम में जगह जगह फरमाते हैं कि इन्होंने अल्लाह के अलावा जिन्नों को शरीक बनाया है, हालांकि अल्लाह ने इन्हें पैदा किया है। जिन मखलूक हैं, तो जो मखलूक हो वो माबूद कैसे हो सकता है? यही बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जो लोग सूरज और चांद को माबूद समझते थे, असल में इंसान के एक मिजाज अल्लाह ने इंसान की फितरत में रखा, वो झुके किसी के सामने। इंसान देखता है कि कौन सी चीज़ें इंसान की दस्तरस से बाहर हैं और कौन सी चीज़ें इंसान को फ़ायदा पहुंचाने वाली हैं, इंसान ऐसी चीज़ों को माबूद बना लेता है, उनके सामने सर झुका देता है। लोगों ने इसी नज़रिए की बिना पर सूरज को, चांद को, सितारों को माबूद बनाया, जिस तरह हमने पीछे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस्से में पढ़ा है, किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी तर्दीद की। अल्लाह फरमाते हैं, ला तस्जुदु लिश्शम्सि वला लिल्क़मर वस्जुदु लिल्लाहिल्लज़ी खलक़हुन, सूरह
हामिम सजदा में अल्लाह फरमाते हैं सूरज और चाँद को सजदा ना करो बल्कि उस रब को सजदा करो जिसने इन्हें पैदा किया है। कि सूरज चाँद कितने ही बड़ी मखलूक क्यों ना हो, हैं मखलूक। यही रद्द हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया कि जिसको जवाल है, जो चला जाता है, जो गुरूब हो जाता है, वो माबूद कैसे हो सकता है। तो अल्लाह यह रद्द कर रहे हैं कि ये मखलूक हैं, ये मखलूक है तो ये माबूद कैसे हो सकते हैं। सवाल पैदा होता है कि मुशरिकीन जिन्नों को तो माबूद नहीं बनाते थे, मुशरिकीन के शिर्क की सूरतें कुरान करीम में मौजूद हैं। मुशरिकीन या तो असल में नेक लोगों की शान में गुलूब करते थे, जिस तरह यहूद ईसाई नेक लोगों की शान में गुलूब करते थे, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की शान में ईसाई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम अजमाइन वगैरह इनकी शान में गुलूब करते थे। इसी तरह मुशरिकीन उन्होंने भी नेक लोगों को जो फौत हो चुके थे उनकी शान में गुलूब करके, लात मनात उज़ा वगैरह, तो उनकी शान में गुलूब करके इस तरह सैयदना इब्राहिम सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम के बुत बना रखे थे जो खाना काबा में मौजूद थे, और वो उनसे किस्मत अंदाजी भी, उनके हाथों में तीर पकड़ा रखे थे और किस्मत अंदाजी भी करते थे। तो मुशरिकीन का जो आम शिर्क था वो शिर्क ये था कि जो फौजशुदगान हैं, बुज़ुर्ग नेक लोग, अंबिया अवलिया, तो उनकी ज़ात में गुलूब करके उन्होंने उनके बुत बना रखे थे। वो समझते थे कि ये लोग हमारी हाजत रवाई कर सकते हैं, हमारी मुश्किल कुशाई कर सकते हैं फौत होने के बाद भी। आज भी लोग जो हैं वो नेक लोगों की कब्रों पर जाते हैं, तब भी लोग या बुत बना लेते थे नेक लोगों के, या फिर वो कब्रों पर जाते थे और वहाँ उन्होंने बकायदा अस्थान बनाए होते थे, खानकाहें बनाई होती थी, और वहाँ ज़िबा करते थे, नज़र व नियाज देते थे और इस किस्म के काम करते थे। तो मुशरिकीन का शिर्क आमतौर पर ये था, नेक लोगों के बुत बनाकर या उनकी कब्रों का तवाफ वगैरह करके वहाँ मुजाविर बन के बैठ जाना, और फिर वो उन्हें अपने और अल्लाह के दरमियान वास्ता समझते थे। अल्लाह ने कुरान करीम में उनके इस शिर्क का जिक्र किया है। या वो उन्हें समझते थे कि हम जितने मर्ज़ी गुनाह कर लें, अल्लाह हम से जितने मर्ज़ी नाराज़ क्यों ना हो जाएं, हम बस इन बुज़ुर्गों को राज़ी कर लें तो ये अल्लाह के यहाँ हमारी सिफारिश करेंगे, अल्लाह हम से जितने भी नाराज़ हों अल्लाह इनकी सिफारिश नहीं टाल सकते। वही तसव्वुर है जो आज हमारे यहाँ अवाम के अंदर, जाहिल लोगों के अंदर मौजूद है। वो हर किस्म का डाका मारेंगे, हर किस्म की चोरी करेंगे, हर किस्म का गुनाह करेंगे, हर किस्म की लूट खसूट, सूद, नमाज़ें, ज़कात कुछ भी नहीं देंगे, बस वो नज़र व नियाज दे देंगे, ग्यारहवीं की देख दे देंगे, और वो समझते हैं कि बस हम बख्शे बख्शाए हैं। अब ये पीर अब्दुल क़ादिर जिलानी रहिमहुल्लाह हैं या दीगर, वो जिनको जो हैं बड़ी करनी वाला समझते हैं, वो समझते हैं कि बस अब वो जाने और अल्लाह जाने, अब ये अल्लाह से हमें खुद ही बख्शवा लेंगे। तो यही शिर्क और यही तसव्वुर जो है ये मुशरिकीन के यहाँ था। मुशरिकीन आमतौर पर जिन्नों की इबादत नहीं करते थे, तो अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि उन्होंने जिन्नों को भी शरीक बना दिया, हालांकि अल्लाह ने उन्हें पैदा किया। तो जिन्नों को शरीक बनाने से क्या मुराद है? जिन्नों के शरीक बनाने से यहाँ मुराद जिन्नों यानी जो शैतान हैं, शैतान भी आपको पता जिन है, तो जिन्नों की पैरवी करना और जिन्नों के पीछे लगना, ये मुराद है। अगर एक इंसान किसी की अंधाधुंध पैरवी करे, किसी के पीछे लगे, अल्लाह को छोड़कर जिसकी बात माने, तो गोया कि इंसान ने उसे भी अल्लाह का शरीक बना दिया। जैसे पीछे बात हुई थी कि अगर एक इंसान अल्लाह को छोड़कर अपने नफ्स की पूजा शुरू कर दे, ख्वाहिश नफ्स के पीछे लग जाए, तो गोया कि उस शख्स ने अल्लाह को छोड़कर अपने नफ्स को अपना माबूद बना लिया है। इसी तरह अगर एक शख्स अल्लाह को छोड़कर शैतान के पीछे लग जाए, शैतान के वसवसों के पीछे लग जाए, शैतान और शैतान के चेलों के पीछे लग जाए जो जिन्नों में से हैं, तो गोया के ऐसा शख्स जिन्नों को ही अल्लाह का शरीक बना देता है। अल्लाह फरमाते हैं कि जिन अल्लाह के शरीक कैसे हो सकते हैं, हालांकि अल्लाह ने उन्हें पैदा किया है। وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ, और उन्होंने घर लिए उसके लिए यानी अल्लाह के लिए, बनीना बेटे, व बनातिन और बेटियाँ, बग़ैर इल्म बग़ैर इल्म के, ला इल्मी में उन्होंने अल्लाह के लिए बेटे और बेटियां घड़ लिए।
अल्लाह के लिए बेटे बेटियाँ बना लिए। खलक़ का मतलब यानी एक चीज़ घड़ लेना, जो चीज़ हकीकत में ना हो खुद ब खुद घड़ लेना, बग़ैर दलील के बगावत करते हुए, हठ धर्मी करते हुए, नहीं है, है अल्लाह की औलाद है, अल्लाह की बेटियाँ हैं। फरिश्तों को अल्लाह की बेटियाँ कहते थे और ईसाई जो हैं वो हज़रत ईसा को अल्लाह का बेटा कहते थे, यहूद हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार देते थे। इसी तरह यहूद और ईसाइयों के पीछे लग कर मुशरिकीन ने भी उनकी देखा देखी फरिश्तों को अल्लाह की बेटियाँ बना लिया था। और ये सिलसिला सिर्फ यहूद ईसाइयों और मुशरिकीन में नहीं था, ये सिलसिला बहुत पहले से चला आ रहा है। अल्लाह फरमाते हैं वकालतुल यहूद उज़ैर इब्न अल्लाह वकालतुन नसार अल-मसीह इब्न अल्लाह, यहूद ने कहा उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं और ईसाइयों ने कहा कि मसीह ईसा बिन मरियम अल्लाह के बेटे हैं। युदाहिऊन क़ौल अल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ब्ल, ये सिर्फ यहूदियों और ईसाइयों के यहाँ ये बात नहीं है कि यहूदी ईसाई इस मामले में पिछले लोगों की पैरवी करते हैं, यानी पिछले लोगों पिछले कौमों के अंदर भी उन्होंने भी अल्लाह के बेटे बेटियाँ बना रखे थे। तो मुशरिकीन ने भी जो है वो अल्लाह के बेटे बेटियाँ बना लिए बग़ैर इल्म के, ला इल्मी में, जहालत में। और अल्लाह के लिए बेटे बेटियाँ मुकर्रर करना ये बहुत बड़ा शिर्क है। ये सिर्फ शिर्क ही नहीं है, ये शिर्क होने के अलावा एक बड़ा शिर्क है और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए तोहीन और गाली के मुतरादिफ़ है। वलियाज़ बिल्लाह, असल में बेटा मुकर्रर करना अल्लाह के लिए, बेटा वो जिसका होता है वो उसकी ज़ात का जिगर का टुकड़ा होता है, उसकी ज़ात का एक जुज़ होता है। फिर बेटा जो है वो अपने बाप की ज़ात का एक जिगर का टुकड़ा होता है, बाप में से होता है, बेटे और बाप की नस्ल एक होती है। ये नहीं हो सकता कि बाप इंसान हो बेटा जानवर हो हिवान हो, ये नहीं हो सकता। बाप बंदर हो बेटा इंसान हो, गैर मुस्लिम तो आजकल ये बावर करते हैं कि इंसान बंदर की औलाद है, इंसान हिवान नातिक है, ये है वो है, लेकिन इंसान तो इंसान की औलाद है। तो बेटा जो है बेटे और बाप की नस्ल एक होती है, ये नहीं हो सकता कि बाप खुदा हो और बेटा खुदा ना हो, फिर ये नहीं हो सकता। तो फिर ये है कि जब बेटा औलाद मुकर्रर की जाए तो औलाद मुकर्रर करने का लाजमी नतीजा ये भी है कि पहले वो नहीं थी, अब वो औलाद हुई है। औलाद होने का मतलब ये है कि अब बाप, अब वालिदैन, उनको जवाल होना है, उनको कमज़ोर होना है और फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने ख़त्म हो जाना है और औलाद ने उनका जानशीन बन जाना है। ये सारी खुराफात अल्लाह रब्बुल आलमीन के हक़ में मुकर्रर करना, इससे बड़ा शिर्क क्या होगा और इससे बड़ी अल्लाह के लिए तहकीर और अल्लाह की तौहीन और अल्लाह के लिए गाली क्या होगी। वलियाज़ बिल्लाह, अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करना ये अल्लाह को इतना नापसंद है और अल्लाह को इससे इतना गुस्सा आता है कि अल्लाह को इतना गुस्सा आता है कि करीब है कि आसमान और ज़मीन फट पड़ें, पहाड़ रेजा रेजा हो जाएं। ये इतनी बड़ी बात है। सूरह मरियम में अल्लाह फरमाते हैं वक़ालु तख़ज़र रहमान वलदा, उन्होंने कहा रहमान ने औलाद पकड़ी। अल्लाह फरमाते हैं लक़द जिअतुम शैअन इद्दा, अलबत्ता था कि तुमने बहुत बड़ी बात कर दी। तकादु समावातु यतफक्करन मिन्हु, करीब है कि आसमान इस बात को सहार ना सकें और आसमान फट जाएँ, इतने बड़े और मज़बूत आसमान को फट जाएँ, इतनी होलनाक बात है। वतन शक्ल अर्ज़ु, ज़मीन शक हो जाए। वतखर्रुल जिबालु हद्दा, मज़बूत पहाड़ रेजा रेजा हो जाएँ। अन दाउ लिर्रहमानी वलदा, इस बिना पर कि उन्होंने अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर की। वमा यंबगी लिर्रहमानी यत्तखिज़ वलदा, रहमान के ये लायक नहीं कि वह औलाद पकड़े। तो ये इतनी खौफनाक बात है अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करना। हदीस मुबारक में आता है कि जो शख्स अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करता है गोया कि वो अल्लाह को गाली देता है। यह हदीस मुबारक आपके सामने पेश कर रहा हूँ जिससे पता लगता है कि अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करना ये अल्लाह को ये बात कितनी नापसंद है। तो हदीस मुबारक में सैयदना अबू हुरैरा रावी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरमाते हैं, हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाते हैं यश्तुमुन इब्नु आदम, इब्ने आदम मुझे गाली निकालता है। वमा यंबगी लहु अन यश्तुमनी, उसको लायक नहीं था कि वो मुझे गाली निकाले। और युकज़िबुनी, मुझे जुठलाता है यानी इब्ने आदम। वमा यंबगी लहु अन युकज़िबनी, उसे लायक नहीं था कि वो मुझे जुठलाए। अम्मा शतमुहु इयाया, इब्ने आदम का मुझे गाली निकालना क्या है,
कि वो कहे इन अली वलदा कि मेरी औलाद है। वह अम्मा तकदीबू इयाया और इब्ने आदम के मुझे जुठलाना वो उसका ये कहना है लन युईदनी कमा बदा अनी कि जिस तरह अल्लाह ने मुझे पहली मरतबा पैदा किया वो मुझे दोबारा पैदा नहीं कर सकता। तो गोया कि अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करना ये अल्लाह के लिए गाली है वलियाज़बिल्लाह। अल्लाह इससे बहुत ज़्यादा गज़बनाक होते हैं, अल्लाह को इससे बहुत गु़स्सा आता है क्योंकि ये सिर्फ जो है वो अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करना नहीं है, ये किसी के ज़ात में गुलूब करके उसे अल्लाह का बेटा करार दे देना, अल्लाह की बेटी करार दे देना, ये सिर्फ ये नहीं है, ये शिर्क है और बदतरीन शिर्क है और इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत ज़्यादा तौहीन और तहकीर होती है। ये सही बुखारी की रवायत है 3193। तो अल्लाह फरमाते हैं वजअलुल्लाहि शुरका अलजिन्न, उन्होंने अल्लाह के लिए जिन्नों को शरीक बना दिया हालांकि अल्लाह ने उन्हें पैदा किया है। वख़रक़ू लहू बनीना व बनातिन बग़ैर इल्म, और उन्होंने घर लिए अल्लाह के लिए बेटे और बेटियां बग़ैर इल्म के। सुबहानहु व तआला अम्मा यसिफून, अल्लाह पाक है और अल्लाह बहुत बुलंद है उससे जो ये औसाफ़ बयान करते हैं, ये जो अल्लाह के झूठे सच्चे औसाफ़ बयान करते हैं, उल्टे सीधे औसाफ़ बयान करते हैं, अल्लाह इन औसाफ़ से बहुत पाक हैं, बहुत बुलंद हैं, ये अल्लाह को कितना नीचे ले आए हैं। इन्होंने अल्लाह की बिल्कुल कदर नहीं की, जैसे अल्लाह की कदर करने का हक़ है, इन्होंने अल्लाह की कितनी तहकीर की है। ये तो अल्लाह का तहम्मुल है कि अल्लाह ने बर्दाश्त किए हुए हैं, अल्लाह इसके बगैर इसके बावजूद इन्हें दुनिया के अंदर नेमतें दे रहे हैं, लेकिन अल्लाह इससे पाक है, अल्लाह इस शिर्क से पाक है, अल्लाह इस तजलील से बहुत बुलंद है जो ये अल्लाह के औसाफ़ बयान करते हैं। तो पीछे जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी अजीम शान कुदरतें बयान की हैं, उन कुदरतों को बयान करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अल्लाह वो होता है जो ये अजीम अजीम काम करे, और ये अजीम काम करने वाला अल्लाह वहदहु ला शरीक है। इन्होंने अल्लाह को छोड़कर उन लोगों को माबूद बना लिया है कि जो जिनमें से कोई भी ये अजीम काम नहीं कर सकता, ना ये गुठली और दाना पैदा कर सकते हैं, ना ये सुबह को फाड़ सकते हैं, ना ये रात और दिन को पैदा करने पर, सूरज और चांद को पैदा करने पर कादिर हैं, ना सितारों को पैदा करने पर कादिर हैं, ना इंसानों को पैदा करने पर कादिर हैं, और ना ये आसमान से बारिश बरसा सकते हैं, ना ये उस बारिश से नबातात और फल और सब्जियां और बागात और फसलें ये निकाल सकते हैं। ये सारी अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानियाँ हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन तमाम मामलात में वहदहु ला शरीक है, ये तमाम मामलात इनको रुबूबियत कहते हैं। अल्लाह रुबूबियत में अकेला है, तौहीद रुबूबियत में, जब तौहीद रुबूबियत में अल्लाह अकेला है, रब होने में अल्लाह अकेला है, तो फिर उलूहियत में तौहीद की तीन किस्में हैं, तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा व सिफात। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जगह जगह रुबूबियत की तौहीद से उलूहियत की तौहीद को साबित किया। अक्सर लोग मुसलमान तो तौहीद के कायल हैं ही, अक्सर मुशरिक भी रब होने में अल्लाह की तौहीद के कायल हैं। अगर मुशरिकीन से सवाल किया जाए कि खालिक कौन है, वो कहेंगे अल्लाह। अगर उनसे सवाल किया जाए ज़मीन और आसमान को किसने पैदा किया, वो कहेंगे अल्लाह ने। मुशरिक भी ये बात कहते हैं। उनसे कहा जाए ऐ इंसानों तुम्हें किसने पैदा किया, वो कहेंगे अल्लाह। उनसे पूछा जाए कि बारिशें बरसाने वाला कौन है, वो कहेंगे अल्लाह। उनसे पूछा जाए कि ये तमाम दुनिया पैदा करने वाला और तमाम दुनिया का निज़ाम बनाने वाला कौन है, वो कहेंगे अल्लाह। जब वो रुबूबियत के तमाम मामलात में अल्लाह को एक मानते हैं, तो अल्लाह फिर उनसे सवाल करते हैं कि जब रब होने में अल्लाह एक हैं, और ये बात मुशरिक भी तस्लीम करते हैं। कुरान करीम में जगह जगह अल्लाह ने मुशरिकीन का ये कौल नकल किया है कि वो अल्लाह को ज़मीन और आसमान का खालिक मानते हैं, वो अल्लाह को ही अपना खालिक मानते हैं, अपने किसी शरीक को वो ज़मीन और आसमान और अपना खालिक नहीं मानते, बारिश बरसाने वाला नहीं मानते। अल्लाह फरमाते हैं जब रब होने में अल्लाह अकेला है, तो फिर माबूद होने में अल्लाह अकेला क्यों नहीं है? इबादत तो रब की इसलिए होती है, इंसान देखिए अल्लाह ने इंसान को पैदा किया और इंसान पर एहसानात किए, तो अल्लाह के काम है। अब इंसान का जवाब में क्या काम है? इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करे अल्लाह की इबादत करके। अल्लाह की इबादत का मतलब अल्लाह की बातें मानना, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, इसे इबादत कहते हैं। इबादत सिर्फ नमाज रोज़े को नहीं कहते, हर वो काम जो अल्लाह को राज़ी करे, इंसान अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अमल करे, तो वो इबादत है। तो इंसान जो अल्लाह के तमाम इनामात के जवाब में इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करके, अल्लाह की इबादत करके, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करता है, उसे उलूहियत कहते हैं। तो उससे अल्लाह इलाह साबित होते हैं।
तो जब रुबूबियत में अल्लाह अकेला है तो फिर इंसान इबादत में उलूहियत में अल्लाह के साथ औरों को शरीक क्यों कर देते हैं? वो इबादत में अल्लाह के साथ साथ जो है वो नेक बुज़ुर्गों को जो फौत हो चुके हैं उनके बुत बनाकर या उनकी कब्रों का तवाफ़ करके उनकी कब्रों पर जाकर नजर व नियाज देकर उनके लिए ज़िबा करके उनको पुकार कर उनके ऊपर तवक्कुल करके उन्हें हाजत रवा मुश्किल कुशा समझ कर वो अल्लाह के साथ उन्हें उलूहियत में शरीक क्यों कर देता है? जब वो रब होने में अल्लाह के साथ शरीक नहीं है तो वो इलाह होने में अल्लाह के साथ कैसे शरीक हों? ये कुरान करीम का एक आम अंदाज़ है जो आपको कुरान करीम में जगह जगह नज़र आएगा। मैं इंशाल्लाह इशारा करता जाऊँगा। मैंने थोड़ी सी इन आयात में, चूँकि पहली दफ़ा ये अंदाज़ आया है, सूरह नाम से हमने शुरू किया है तर्जुमा, तो सूरह नाम में पहली मरतबा ये अंदाज़ आया है, तो मैंने वजाहत कर दी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो तमाम जो रब के काम हैं, अल्लाह ने फरमाया सारे काम अल्लाह करते हैं, तो जब अल्लाह रब होने में अकेले हैं तो फिर अल्लाह के साथ उलूहियत में इबादत में औरों को शरीक क्यों किया जाता है? इबादत से क्या मुराद है? ज़िबा करना भी इबादत है, दुआ करना भी इबादत है, झुकना किसी के सामने सजदा करना ये भी इबादत है, किसी के लिए नजर व नियाज देना ये भी इबादत है, किसी से डरना किसी पर तवक्कुल करना ये भी इबादत की सूरतें हैं। इन तमाम सूरतों में अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया जाए तो किसी की बात मानना ये भी इबादत की सूरतें हैं, यानी अल्लाह के अलावा किसी और को भी समझना कि वो हलाल हराम कर सकता है, तो ये सब इबादत की सूरतें हैं। इन सूरतों में जिस तरह रब होने में अल्लाह अकेला है तो इबादत की इन सूरतों में अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया जा सकता। अल्लाह फरमाते हैं बदीउ समावाति वल अर्ज़, अल्लाह पैदा करने वाला है आसमानों ज़मीन को। अल्लाह की अज़मत, अल्लाह की शान तो ये है, ये शान तुम्हारे बनाए हुए माबूदों में से किसकी ये शान है कि अल्लाह ज़मीन व आसमान का पैदा करने वाला है। बदीअ का मतलब आमतौर पर पैदा करना लिया जाता है, पैदा करने के लिए खालिकु भी आता है, पैदा करने के लिए फातिरु भी आता है, फातिरु समावाति वल अर्ज़, और पैदा करने के लिए बदीअ भी आता है। तो बदीअ का मतलब असल में बदीअ बिदत से है, बा दाल आइन, बिदत हम आम उर्दू में भी बोलते हैं, अरबी से ये लफ्ज़ निकला है, इसका मतलब नई चीज़ होता है। हम बिदत से मुराद लेते हैं कि दीन के अंदर कोई नई बात पैदा कर देना, नेकी के नाम पे कोई ऐसी नेकी दीन के अंदर पैदा कर देना जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम से साबित ना हो, कुरान और हदीस से साबित ना हो, तो उस नई बात को दीन के अंदर इजाफा को बिदत कहते हैं। उसी से बदीउ है, तो बदीउ का मतलब नए सिरे से पैदा करने वाला आसमानों को ज़मीन को। क्या मतलब? मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन व आसमान को, ये नहीं था पहले कोई मिसाल थी ज़मीन व आसमान की, अल्लाह ने उस मिसाल को देखकर ज़मीन व आसमान को पैदा कर दिया। कोई मिसाल मौजूद हो तो उस मिसाल को देखकर किसी चीज़ को बनाना ये निस्बतन आसान होता है, बनिस्बत इसके कि किसी चीज़ को बग़ैर किसी मिसाल के पहली मरतबा पैदा किया जाए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सिर्फ खालिक नहीं है आसमान और ज़मीन का कि उसने कोई मिसाल देकर कोई नमूना देकर उसने ज़मीन व आसमान को बना दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन व आसमान को पैदा भी किया है और पहली मरतबा पैदा किया है, एक नई चीज़ है ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा की, इसकी पहले कोई मिसाल भी नहीं है, और ये इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन की मज़ीद अज़मत का, मज़ीद किबरियाई का पता लगता है। तो जो अल्लाह इतना अजीम है तो उस अल्लाह के साथ लोगों को शरीक किया जाता है, अल्लाह की मखलूक को शरीक किया जाता है, उस अल्लाह की औलाद मुकर्रर की जाती है, उस अल्लाह को इस तरह गाली निकाली जाती है। अन्ना यकूनु लहु वलदुन, कहाँ से हो सकती है उसके लिए औलाद? वो जो खालिक अर्ज़ो समा है, सिर्फ खालिक नहीं है, बदीअ है, नए सिरे से पैदा करने वाला आसमान और ज़मीन को, ऐसी अजीम हस्ती के लिए औलाद कहाँ से हो सकती है? औलाद तो कमज़ोरों की होती है, कमज़ोरों को औलाद की ज़रूरत होती है, औलाद तो नस्ल का हिस्सा होती है, अल्लाह के लिए औलाद कैसे हो? वलम तकुल्लहु साहिबा, हालांकि नहीं है अल्लाह के लिए बीवी। अल्लाह के लिए अगर औलाद मुकर्रर की जाए तो फिर गोया कि इसका मतलब है अल्लाह की बीवी भी है, अल्लाह की बीवी नहीं है तो जब अल्लाह की बीवी नहीं है तो अल्लाह की औलाद कैसे हो सकती है? वल्ल याज़ुबिल्ला, ये देखिए इंसान जब जुल्म करने पर आता है, ज़्यादती करने पर आता है, अपनी हैसियत नहीं देखता कि इंसान
जो है वो पैदा कहाँ से हुआ है, नुतफ़े से पैदा हुआ है, और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हर लिहाज से कामिल है, जो इतने अजीम है, जो अर्शे अजीम के रब हैं, जो बदीउ समावाति वल अर्ध हैं, इंसान कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में बकवास करता है। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह के लिए औलाद कैसे हो सकती है, अल्लाह की तो बीवी भी नहीं है। अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करने का मतलब ये है कि वो अल्लाह की नस्ल से होगी, अल्लाह की जिंस में से होगी, क्योंकि बेटा बाप की जगह पर आता है, तो फिर वो औलाद अल्लाह की जगह पर आएगी। और अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करने का मतलब है अल्लाह की बीवी भी है, वले याज़ बिल्ला, वो बीवी फिर किस नस्ल से होगी, तो फिर वो भी माबूद होगी। तो ये बदतरीन शिर्क है और अल्लाह की बदतरीन तौहीन है। وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ, उसने तो हर शय को पैदा किया है, ये इतना बदतरीन शिर्क है। तो अल्लाह तो हर शय का खालिक है, बाकी हर शय अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह की मखलूक अल्लाह की औलाद कैसे हो सकती है, अल्लाह की मखलूक अल्लाह की बीवी कैसे हो सकती है। وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, और वो हर शय को जानने वाला है, गायब को भी जानने वाला है, हाजिर को भी जानने वाला है, हर शय को जानने वाला है। ذَلِكُمْ اللَّهُ رَبُّكُمْ, ये अल्लाह तुम्हारा रब, अल्लाह तो ये है, अल्लाह की तो ये अजमत है, इसको माबूद कहते हैं। माबूद वो नहीं होता जिनको तुमने अल्लाह के नेक बंदों को उनकी शान में गुलूव करके, वो अल्लाह के आजिज़ बंदे हैं, तुमने उनकी शान में गुलूव करके उन्हें माबूद बना लिया है, क्या वो अल्लाह माबूद होने के लायक हैं? वो हरगिज़ माबूद होने के लायक नहीं। माबूद अल्लाह तो ये होता है, अल्लाह की ये अजीम व शान सिफ़ात होती हैं। ला इलाहा इल्लाहु, कोई माबूद बरहक नहीं मगर वही। इन दलाइल से बड़ी वजाहत के साथ अक्लन भी साबित हो गया कि जो रब होने में और हर किस्म की तदबीर करने में, हर किस्म की तख्लीक करने में, हर किस्म का रिज्क देने में जो अकेला है, तो फिर इबादत भी, हकीकी माबूद भी फिर वही अकेला होना चाहिए। जब वो रुबूबियत में उसकी तौहीद है, वो अकेला है, तो फिर उलूहियत में भी उसकी तौहीद होगी। इसीलिए ये जो अल्लाह की अजमत की शान की आयात होती हैं, इनको दलाइल तौहीद कहा जाता है। ये तौहीद के दलाइल हैं, इनसे तौहीद रुबूबियत साबित होती है, और तौहीद रुबूबियत से तौहीद उलूहियत साबित होती है। खालिकु कुल्ली शै, खालिक है हर शय का। फ़ाबुदूहु, बस तुम उसी की इबादत करो। देखिए अल्लाह ताला ने यहाँ के खालिक मैं हूँ, मेरे अलावा कोई खालिक नहीं है, खालिक होना ये रब, ये रुबूबियत की बात है। अल्लाह फरमाते हैं जब हर शय का खालिक अल्लाह है, तो फिर साबित हुआ कि इबादत भी फिर उसी की होगी, क्योंकि इबादत क्या है, ये अल्लाह की जो रब होने के हवाले से अल्लाह के अपने मखलूक पर जो तमाम एहसानात हैं, उन एहसानात का जवाब वो इबादत है। रब का काम है वो पैदा करें, रब का काम है कि वो रिस्क दे, रब का काम है कि वो इनाम करे, रब का काम है कि वो तदबीर करे, हर किस्म की नेमत करे। मखलूक का क्या काम है कि वो अल्लाह की इन तमाम नेमतों जिनको गिना नहीं जा सकता, उनके जवाब में अपने रब की इबादत करे। और अल्लाह फरमाते हैं, हदीस मुबारक में आता है कि अगर कोई शख्स अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करे, हदीस मुबारक में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा हज़रत मुआज़ बिन जबल से, ऐ मुआज़, अल्लाह का बंदे पर हक क्या है? हज़रत मुआज़ ने फरमाया अल्लाह और अल्लाह का रसूल बेहतर जानते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह का बंदे पर हक ये है कि बंदा अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करे, तौहीद उलूहियत में अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करे। फिर फरमाया कि ऐ मुआज़, क्या तुम्हें पता है कि बंदे का अल्लाह पर क्या हक है? सैयदना मुआज़ ने फरमाया अल्लाह और अल्लाह के रसूल बेहतर जानते हैं, आप ही फरमाइए। आपने फरमाया कि बंदे का अल्लाह पर हक ये है कि अगर बंदा अल्लाह का हक अदा करे, अल्लाह की तौहीद उलूहियत में अल्लाह को अकेला करार दे और अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करे, तो फिर बंदे का अल्लाह पर हक ये होता है कि अल्लाह फिर उसे अजाब न दे, फिर अल्लाह उसे जन्नत में दाखिल फरमा दे। सही बुखारी वगैरह की हदीस है। तो एक बंदे का अल्लाह का बंदे पर हक है और वो इबादत है। इबादत असल में रुबूबियत में इख्तलाफ नहीं है, इख्तलाफ उलूहियत में है। बंदे का काम है कि अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करे। क्यों? इसलिए कि
रब होने में, नेमतें करने में, रिस्क देने में, तरबियत करने में, तदबीर करने में अल्लाह अकेला है। जब वो इन तमाम चीज़ों में अकेला है तो फिर इबादत में भी उसे ही अकेला होना चाहिए। वहुवा अला कुल्ली शैइन वकील, और वो हर शय पर कारसाज है, वो हर शय की बिगड़ी बनाने वाला है। वकील के अंदर हर चीज़ आ जाती है कि जो बिगड़ी बनाए, जो मुश्किल कुशाए के रहे, जो सब कुछ कर सके, और वो अल्लाह वहदहु ला शरीकी है। ला तुद्रिकुहु लबसार, अल्लाह की अज़मत और अल्लाह की शान तो ये है, ला तुद्रिकुहु लबसार, नहीं पा सकती उसको नज़रें। वहुवा युद्रिकुल अबसार, और वो नज़रों को पा लेता है। वहुवा लतीफ़ुल खबीर, और वो अल्लतीफ़ और अल्खबीर है। अल्लतीफ़ का मतलब बहुत बारीक बीन, छोटी से छोटी, बारीक से बारीक बात को जानने वाला। लतीफ़ इंतहाई बारीक चीज़ को कहते हैं। लतीफ़ा आम तौर पर किसी ऐसी बात को कहा जाता है कि ऐसी बात जिसके अंदर कोई बारीक मज़ाह वाली बात हो, तो वो आम तौर पर जो है उस पर गौर करना पड़ता है, बारीक नुक्ता। हम तो उर्दू में लतीफ़ा अक्सर हंसने वाली बात को कहते हैं, तो हंसने वाली बात को भी लतीफ़ा कह देते हैं, उसके अंदर कोई बारीक नुक्ता होता है हंसने वाला। और इसके अलावा किसी भी शय के अंदर कोई बारीक नुक्ता हो जो आम जाहिल आमी लोगों को समझ ना आए, तो उसे भी अरबी ज़बान में लतीफ़ा कह देते हैं कि बहुत बारीक नुक्ता। तो अल-लतीफ़ का मतलब बहुत बारीक बीन। अल्लाह इतने अजीम है, इतने अजीम है कि अल्लाह की अजमत की कोई हद नहीं है। और आम तौर पे दुनिया में मखलूक में क्या होता है, जो जितना बड़ा हो उसकी नज़र भी उतनी मोटी होती है, जो जितना छोटा हो उसकी नज़र भी उतनी बारीक होती है। अब इंसान जो है वो चलता फिरता है, वो इतना बड़ा है, चूंटी उसके सामने कोई हैसियत नहीं रखती, इंसान को चलती फिरती चूंटी कई दफ़ा नज़र ही नहीं आती। चूंटी जो है वो चूंटियों को पहचान लेती है, लेकिन इंसान वो बड़ा है, वो चूंटी को की शक्ल कैसे पहचाने, इंसान की नज़र बारीक नहीं है। बाकी इंसान आलात के ज़रिए ये काम करे तो एक अलग चीज़ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जितने अजीम हैं, जितने बड़े हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उतने ही बारीक बीन भी हैं। वो छोटी से छोटी चीज़ को, वो रात के अंधेरे में कोई ज़र्रा जो है, अल्लाह को उसका भी पता होता है। सैयदना लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को समझाते हुए अल्लाह की अज़मत बयान करते हुए फ़रमाया था, या बुनैया इन्नहा इन तकुम मिसकाल हब्बतिन मिन खर्दलिन फतकुन फ़ी सखरतिन औ फ़ी समावाति औ फ़िल अर्ज़ याति बिहा अल्लाह। ऐ मेरे प्यारे बेटे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान तो ये है, इन्नहा इन तकुम मिसकाल हब्बतिन मिन खर्दलिन, अगर राई के दाने के बराबर कोई दाना हो, राई के दाने के बराबर, राई सबसे छोटी चीज़ है, अगर राई के दाने के बराबर कोई दाना हो, फतकुन फ़ी सखरतिन, फिर वो एक पत्थर के अंदर हो, मजबूत पत्थर के अंदर, औ फ़िस समावाति औ फ़िल अर्ज़ी, और वो आसमान और ज़मीन की वसतों में हो, बराबर है कि वो दिन का वक्त हो, बराबर है कि वो रात हो, याति बिहा अल्लाह, अल्लाह उसे भी ले आते हैं, अल्लाह को उसका भी इल्म है। इन्ना अल्लाह लतीफ़ुन खबीर, बेशक अल्लाह ताला बहुत बारीक बीन है, बहुत ख़बरदार है। तो इतनी अजमत वाला रब, इतनी शान वाला रब, उसकी शान तो ये है, ला तुद्रिकुहु लबसार, आँखें उसे नहीं पा सकती, नज़रें उसे उसका इदराक नहीं कर सकती। वहुवा युद्रिकुल अबसार, वो नज़रों का इदराक कर सकता है। यहाँ नज़रों के इदराक से मुराद नज़र अल्लाह को नहीं देख सकती, अल्लाह नज़रों को देख लेते हैं, अल्लाह नज़रों का अहाता कर लेते हैं, अल्लाह जो है वो तो देख लेते हैं, नज़रें अल्लाह को नहीं देख सकती। इससे मुराद रुयत बसरी अगर ली जाए, आँख से देखना लिया जाए, तो अल्लाह को आँख से देखा नहीं जा सकता दुनिया में। दुनिया में अल्लाह को हकीकी आँख से नहीं देखा जा सकता जागते हुए। हाँ, जन्नत में जन्नती लोग अल्लाह को देखेंगे, अल्लाह उन्हें ऐसी ताकतवर आँख अता करेंगे, ऐसी ताकत अता करेंगे कि जन्नती लोग जन्नत में अल्लाह को देखेंगे, ऐसे देखेंगे जैसे सूरज और चांद को वाज़े तौर पर देखा जाता है, ऐसे जन्नती लोग जन्नत में अल्लाह को देखेंगे। अल्लाह ताला हमें उन खुश नसीब लोगों में कर दे। ये कुरान करीम से साबित होता है, अहादीस मुबारक से साबित होता है कि जन्नती लोग जन्नत में अल्लाह को देखेंगे। वजूह यौमा इज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा,
सूरह क़यामा में अल्लाह फरमाते हैं कुछ चेहरे उस दिन तरोताज़ा होंगे, अपने रब को देख रहे होंगे। और अल्लाह ताला कुफार के बारे में फरमाते हैं कल्ला इन्नहुम अर रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून, हरगिज़ नहीं ये लोग अपने रब से क़यामत के दिन हिजाब में होंगे। काफिर लोग अल्लाह को नहीं देख सकेंगे। अल्लाह को देखना ये जन्नत की हर नेमत से बढ़कर नेमत है। तो जन्नत में तो अल्लाह को मोमिनों के लिए देखना मुमकिन होगा, अल्लाह उन्हें ताकत अता करेंगे, लेकिन दुनिया में अल्लाह को नहीं देखा जा सकता। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने इससे यही मुराद ली है। बाज़ लोगों ने, एक गुमराह फ़िरका है मोतज़िला, आपने शायद नाम सुना हो, शुरू दौर में ताबईन के दौर में मोतज़िला, इसका जो बड़ा था, जो इसका सरकर्दा शख्स था वासिल बिन अता, सैयदना हसन बसरी किबार ताबईन में से हैं, उनकी बड़ी मजलिस होती थी, लोग उनकी मजलिस में बैठना, उनकी शागिर्दी इख्तियार करना बड़ा फ़ख्र महसूस करते थे। तो ये शख्स उनका शागिर्द था, लेकिन उनके नज़रियात से इस शख्स ने इख्तलाफ करना शुरू किया और ये उनकी मजलिस से हटना शुरू हो गया और ये अपनी मजलिस लगा कर बैठना शुरू हो गया। तो सैयदना हसन बसरी ने फरमाया था एतज़ला अन्ना, हमसे अलग हो गया है। तो ये शख्स और इसके पैरोकारों को मोतज़िला कहा जाने लगा। तो ये गुमराह फ़िरका है, ये वही लोग हैं जिन्होंने बड़े बड़े आइम्मा किराम को तकलीफ़ें दीं, बादशाह भी इन ख्यालात का शिकार हो गए कुछ लोगों की वजह से, कुछ मोतज़िला के उलमा की वजह से, मामूनुर रशीद और फिर अब्बासी खुलफा, और उन्होंने इमाम अहले सुन्ना इमाम अहमद बिन हम्बल को जो तकलीफ़ें दीं वो आपके सामने हैं खल्के कुरान के मसले में। तो यही मोतज़िला ये इस बात के कायल हैं इस आयत को मद्देनज़र रखते हुए कि आंखें अल्लाह को देख ही नहीं सकती, अल्लाह की रोयत मुमकिन नहीं है ना दुनिया में ना आखिरत में, और ये बिल्कुल गलत कौल है, किताब व सुन्नत के ख़िलाफ़ है। अगर ये बात कही जाए कि दुनिया में अल्लाह को आंखें नहीं देख सकती तो ये बात तो ठीक है, इस आयत का यही मतलब है, लेकिन इससे ये मुराद लेना कि आखिरत में भी आंखें अल्लाह को नहीं देख सकती तो ये बात सही नहीं है, क्योंकि कुरान करीम से और सही अहादीस मुबारक से, सही बुखारी मुस्लिम के अहादीस से साबित होता है कि तुम क़्यामत के दिन अपने रब को ऐसे देखोगे जैसे तुम सूरज को देखते हो, तुम क़्यामत के दिन अल्लाह को ऐसे देखोगे जैसे तुम चाँद को देखते हो चौदहवीं के चाँद को जब बादल ना हो। तो जिस तरह सूरज और चाँद को जो है वो देखा जाता है, इस तरह अल्लाह को क़्यामत के दिन जन्नत में जन्नती लोगों को देखना मुमकिन होगा। इस आयत करीमा से इस्तिस्ना हो गया जन्नत का, तो दुनिया में अल्लाह को देखना मुमकिन नहीं है आँखों से। दिल के अंदर किसी की, दिल में अल्लाह की अजमत हो, जिसको कहते हैं कि दिल की आँख से अल्लाह को देखना, ये एक अलग चीज़ है। दिल में अल्लाह की अजमत बहुत ज़्यादा आ सकती है, या ख्वाब में अल्लाह को देखना हो, ये एक अलग चीज़ है। ख्वाब का मामला भी मुख्तलिफ है, वक्त हमारा ख़त्म हो गया तकरीबन, तो ख्वाब में अल्लाह को देखना मुमकिन है और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को देखा है, लेकिन जागती आँखों से और हकीकी आँखों से, सर की आँखों से अल्लाह को देखना दुनिया के अंदर मुमकिन नहीं है। ना किसी नबी ने देखा, ना किसी वली ने देखा, ना किसी सहाबी ने देखा, ना किसी ताबी ने देखा, और उसकी दलील यही आयत करीमा है। और अगर अल्लाह को देखना मुमकिन होता तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम, जिन्हें अल्लाह ताला ने शर्फ़ कलाम शर्फ़ तकल्लुम बख्शा था, वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया, मिन वराए हिजाब, पर्दे के पीछे से, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा जब तौरात लेने के लिए गए कोहे तूर पर, जब अल्लाह ने हज़रत मूसा से कलाम फरमाया, हज़रत मूसा ने देखा अल्लाह बड़े मेहरबान है, अल्लाह ने मुझे इतना बड़ा शर्फ बख्शा, अल्लाह ने मुझे शर्फ़ कलाम बख्शा, तो हज़रत मूसा अल्लाह ताला से अर्ज़ करने लगे, अल्लाह ताला मैं आपको देखना चाहता हूँ। वलम्मा जा मूसा लिमीकातिना वकल्लमहु रब्बुहु क़ाल रब्बी अरिनी अंज़ुर इलैक, वो कहने लगे ऐ अल्लाह ताला मुझे अपना आप दिखा दीजिए। अल्लाह ने फरमाया लन तरानी, तुम मुझे हरगिज़ नहीं देख सकते, यानी दुनिया में, वलाकिन उन्ज़ुर इलल जबल, लेकिन पहाड़ को देखो, फ़ैन इस्तक़र्र मकानहु फ़सौफ़ तरानी, अगर वो अपनी जगह कायम रह गया तो तुम मुझे देख सकोगे। फ़लम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबल, जब अल्लाह ताला ने पहाड़ को तजल्ली डाली, जालहु दक्कन, वो रेज़ा रेज़ा हो गया, दूसरे पहाड़ को जो सामने था वो रेज़ा रेज़ा हो गया, वख़र्र मूसा सईका, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर उस दूसरे पहाड़ की वजह से, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर पड़े। फ़लम्मा अफ़ाक़, जब उन्हें अफ़ाक़ा हुआ, होश में आए, क़ाल सुबहानक तुबतु इलैका, वो कहने लगे ऐ अल्लाह तू पाक है, मैं तौबा करता हूँ आपकी तरफ, व अना अव्वलुल मोमिनीन, मैं पहला मोमिन हूँ इस बात का कि अल्लाह को देखा नहीं जा सकता, यानी दुनिया में, आखिरत में वो एक अलग बात है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, दुनिया में भी अल्लाह को देखा जा सकता है, जिस तरह आखिरत में देखा जा सकता, तीन कौल हो गए।
मोतज़िला का कौल है ना दुनिया में अल्लाह को देखा जा सकता है ना आखिरत में, और उनके दलील वो इस आयत से ये इस्तदलाल करते हैं, और इस आयत से ये इस्तदलाल करना बिलउमूम सही नहीं है। कुछ लोग कहते हैं दुनिया और आखिरत दोनों में अल्लाह को देखा जा सकता है, उनका कौल भी इस आयत करीमा का ख़िलाफ़ है। कुछ लोग जो अहले सुन्नत वल जमाअ हैं, तमाम सहाबा किराम का मौक़िफ़ है कि दुनिया में अल्लाह को नहीं देखा जा सकता, हाँ आखिरत में अल्लाह को देखा जा सकता है। उसके अपने दलाइल हैं, और उनकी दलील ये आयत करीमा भी है और उनके दूसरे दलाइल भी हैं। सईदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने सही बुखारी सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है फरमाया था कि मन ज़ामा अन्न मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रआ रब्बहु फ़क़द आज़म अलल्लाहि अल-फिर्या, जो बंदा ये गुमान करे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को देखा है ख़्वाह मेराज के मौके पर या उसके अलावा, तो उसने अल्लाह पर बहुत बड़ा झूठ बांधा। जैसा आयशा की हदीस है सही मुस्लिम के अंदर, सही बुखारी के अंदर भी इसका एक टुकड़ा मौजूद है कि जो बंदा ये गुमान करे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को देखा यानी दुनिया में, फ़क़द आज़म अलल्लाहि अल-फिर्या, उसने अल्लाह पर झूठ बांधा बग़ैर दलील के, ला इल्मी में बात की, और झूठ बांधना कितना बड़ा जुर्म है वह हम पीछे पढ़ चुके हैं। फिर हज़रत आयशा फरमाती हैं क्या तुमने अल्लाह का फरमान नहीं सुना ला तुद्रिकुहु अल-अबसार, कि अल्लाह को आंखें नहीं पा सकती, वहुवा युद्रिकुहु अल-अबसार, वो आंखों को पा लेता है, वहुवा लतीफुल खबीर, वो बहुत बारीक बीन है और बहुत ख़बरदार है। इसी तरह अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं सूरह शूरा में وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحي باذنه ما يشاء, किसी बशर के लायक नहीं कि अल्लाह उससे कलाम करे सवाए तीन तरीकों के, या तो पर्दे के पीछे से, या तो वही, या पर्दे के पीछे से, या अल्लाह रसूल भेजे। तो किसी बशर के अल्लाह से वही की सिर्फ तीन सूरतें, इन तीन के अलावा और कोई सूरत नहीं है, सूरह शूरा से बिन नस साबित है। वो तीन सूरतें या तो फरिश्ता भेज कर अल्लाह वही करे, या अल्लाह मिन वराए हिजाब, सामने आकर नहीं, अल्लाह की आवाज़ आए आड़ के पीछे से, हज़रत मूसा को दरख्त से आई थी, या फिर वही, वही से मुराद ख्वाब है या इल्का और इल्हाम है। अल्लाह ने सिर्फ तीन सूरतें बयान की, चौथी सूरत बयान नहीं की कि अल्लाह को देख कर अल्लाह किसी को अपना आप दिखा कर वही कर सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना मेराज के मौके पर ना मेराज के अलावा अल्लाह को देखा है। जिन आयात से इस्तदलाल किया जाता है, कुछ लोग इस्तदलाल करते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को देखा है मेराज के मौके पर या शुरू वही में अजियाद के मकाम पर, उन आयात से मुराद अल्लाह ताला नहीं है, उन आयात से मुराद सैयदना जिब्रील हैं। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन आयात की तफसीर हज़रत आयशा ने पूछी खुद, सही बुखारी सही मुस्लिम वगैरह के अंदर यह हदीस मौजूद है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था हज़रत आयशा को कि ऐ आयशा, इससे मुराद जिब्रील हैं, मैंने जिब्रील को दो दफ़ा उनकी असल शक्ल में देखा है। तो उन आयात से अल्लाह मुराद लेना, वलक़द रआहु बिलउफ़ुक़िल मुबीन, और वलक़द रआहु नज़लतन उख़्रा, और सूरह नजम के शुरू में ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى أَفَتُمَارُونَهُ عَلَى مَا يَرَى وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى। इन आयात से ये साबित करना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को देखा है, अल्लाह मुराद है इससे। हज़रत मसरूक ने हज़रत आयशा से पूछा क्या इन आयात से अल्लाह को देखना मुराद है, हज़रत आयशा ने फरमाया मैं इस उम्मत की पहली खातून हूँ, सही मुस्लिम के अंदर यह हदीस तफसीली मौजूद है, मैं इस उम्मत की पहली खातून हूँ जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन आयात के बारे में सवाल किया था कि इन आयात से किसको देखना मुराद है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया था इन आयात से जिब्रील को देखना मुराद है, आपने फरमाया मैंने जिब्रील को दो दफ़ा उनकी उस असल शक्ल में देखा जिसमें अल्लाह ने उन्हें पैदा फरमाया। तो इसी पर बस करते हैं। इस आयत करीमा से पता लगता है कि दुनिया में अल्लाह को देखना मुमकिन नहीं है, रोयत बसरी से अल्लाह को देखना मुमकिन नहीं है, रोयत कल्बी एक अलग चीज़ है। इसी तरह जागते हुए अल्लाह को देखना मुमकिन नहीं है दुनिया में, ख्वाब में देखना एक अलग चीज़ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को ख्वाब में देखा है, सही अहादीस मुबारका से साबित है। हाँ आखिरत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, औलिया भी, मोमिन लोग भी अपने अपने अमाल के मुताबिक अल्लाह को देखेंगे, और ये सबसे बड़ी नेमत होगी। हर शख्स को उसके अमल के हिसाब से अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार होगा। अल्लाह ताला हमें उन खुश नसीबों में शामिल कर दे कि जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन का क़यामत के दिन जन्नत में दीदार हो। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।